स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। आज हमारा डे 2 है। इस दिन हमने जो है टेस्ट लेना है गर्ल्स का, लड़कियों का। तो सबसे पहले जो नाम मैं अनाउंस करूंगा ये है कमरुन्निसा वल्द मोहम्मद यामीन। कमरुन्निसा बेटा, अगर आप रेडी हैं तो आ जाए, आपका टेस्ट है जी। बिल्कुल आ जाए। मैं कमिंग सर। आ जाए बेटा, मुबारक, बाहर जाओ। अस्सलाम वालेकुम सर। जी बेटा, जी कमरुन्निसा होम रहो है बेटा आपकी। अच्छा, आपसे क्वेश्चन कर लें इससे पहले। बेटा मुझे ये बता दें कि पहला कंप्यूटर किस कंपनी ने बनाया है और कब बनाया? सर IBM कंपनी ने कंप्यूटर 1945 में जानती है। 1945 में। वेरी गुड, शाबाश शाबाश। आप ऐसा करें, फिर यहाँ बैठ जाएं और होम रो आपकी होगी और लॉन्ग पैराग्राफ आप सेलेक्ट करेंगे। फिर देखते हैं कि आपकी हफ्ता भर की क्या मेहनत है। शाबाश। ठीक है। कमरुन्निसा बेटा, शाबाश, वेरी गुड। सर होगी। यस बेटा, 36 गलतियां बेटा मिस्टेक्स 10 है और 36 140 1 मिनट 40 सेकंड। यस सर जी 40। ठीक है बेटा कमरुन्निसा, आपका स्कोर हमारे पास आ चुका है। वेरी गुड। 40 से ऊपर होना चाहिए था, एक्सेप्ट करना था कि 40 से ऊपर होगा, लेकिन 40 से नीचे है, 36 है। ठीक है, शाबाश, थैंक यू। बुक्स ले गए। ओके।